सबसे अच्छा तरीका है क्रोध को हैंडल करने का, चुप हो जाओ। कई बार लोग कहते हैं ना कि जो क्रोध में जवाब नहीं देते, चुप हो जाते, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। नहीं, हमको सबसे ज्यादा फर्क पड़ता है। और हमको लग रहा है कि 5 मिनट के क्रोध में हम 5 साल का रिश्ता ना खराब कर दें। तो ज्यादा सोच कौन रहा है फिर? छूटे आना छूटे तो इसीलिए शांत हो जाइए, बात ही मत करिए। कोई कुछ भी बोले, नहीं, हम बात नहीं की। जब तक दिमाग ठंडा नहीं हो जाएगा बात नहीं।